हेलो दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे से होंगे। आई एम तनवीर, आप देख रहे हैं टेक्निकल तनवीर जी। दोस्तों आप देख सकते हैं ये हमारे पास लोड की वॉशिंग मशीन है। इसके अंदर प्रॉब्लम आ रही है कि मशीन में बहुत भयंकर आवाज़ आ रही है। तो ये हमारा बॉश वाला है, इसको हम जैसे चालू करेंगे, चालू करने के बाद आप इसकी आवाज़ सुनें। इसमें काफ़ी भयंकर आवाज़ आ रही है और इस आवाज़ की वजह से मशीन में बहुत बड़ा नुकसान हुआ है। कस्टमर ने ध्यान नहीं दिया, ऐसे चलाते रहे मशीन को और इसमें बहुत बड़ा नुकसान हो चुका है। तो इस वीडियो में हम आपको क्लियर करेंगे, तो वीडियो पे बने रहें, पूरा वीडियो देखना, स्किप मत करना। इसके अलावा ये हमारा स्पिन वाला है, स्पिन वाला भी हमारा चल नहीं रहा है। हमारा जो ड्रम है वो जाम हो चुका है और इसमें कोई भी वर्किंग नहीं है। ठीक है दोस्तों, इसमें कोई भी वर्किंग नहीं है, मतलब हमारा वॉश वाला आवाज़ कर रहा है, स्पिन वाला बंद हो चुका है। इसके बाद आप नीचे आके सुन सकते हैं इसकी आवाज़ कैसी भयंकर आवाज़ कर रहा है। इस आवाज़ की वजह से ही मशीन में जो प्रॉब्लम आई है, इसका जो गियर बॉक्स है वो कट चुका है, कटा है, उससे आवाज़ हुई है। कस्टमर ने इस पे ध्यान नहीं दिया, तो ये कटने के बाद पानी पूरी मशीन में आया। देख सकते हैं स्पिन मोटर है ये ख़राब हो चुकी है, इसमें पानी गया है, जाम होके ख़राब हो चुकी है। इसके बाद इसमें आप देख सकते हैं जब कट जाता है गियरबॉक्स तो पूरी सब जगह पानी फेंकता है बेल्ट के सारे। तो आप देख सकते हैं कैसा पानी इसमें गया है। तो इसमें हम आपको स्पिन मोटर चेंज करेंगे और गियरबॉक्स चेंज करेंगे। ज़रा सी गलती की वजह से बहुत बड़ा नुकसान हुआ है, तो कस्टमर को ये सोचना चाहिए कभी भी अगर मशीन में आवाज़ हो तो तुरंत उस पर देखभाल करें। तो इसमें हम गियरबॉक्स चेंज करेंगे, बहुत ईजी तरीका बताएंगे, मोटर भी चेंज करेंगे। ठीक है, इसके लिए हमने पल्सेलेटर खोल लिया है। पल्सेलेटर के बाद में हमें मशीन के चारों साइडों के पेच खोल लेना है, क्योंकि इसके अंदर ये ऊपर का पैनल हम खोलेंगे, इसके बाद ही हम मशीन का जो ड्रम है उसको निकाल पाएंगे। ठीक है, तो ये पेच नहीं खुल रहा था, तो इसके लिए हमने ये ब्लेड का यूज़ किया है, जो आरी का ब्लेड है। इस तरीके से आप इसमें माइनस का निशान बना के और पेचकस की सहायता से इसे आसानी से खोल सकते हैं। जो मशीन के स्क्रू जंग खा जाते हैं उसको इस तरीके से बहुत आसानी से आप खोल सकते हैं। देख सकते हैं कितना ईजी तरीके से खुल चुका है। एक पेच नहीं खुल रहा था, वो हमने इस तरीके से खोल लिया। ठीक है, इसके बाद में जो बीच में लगा होता है इससे मशीन रुकी होती है, ड्रम बॉश वाला स्पिन वाला, यहीं पर ये पेच मेन होता है, इसको खोलना ज़रूरी है। इसको टेस्टर की सहायता से निकाल के इसका खांचे को इस तरीके से आप खोल सकते हैं। ठीक है, ये हमने खोल लिया है। इसके बाद में हम क्या करेंगे, मशीन का जो ऊपर का पैनल है पूरा, इस पैनल को हम पूरे को बाहर निकाल लेंगे। इस तरीके से आप चारों तरफ के पेच खोल लेंगे, फिर इसको ऊपर उठाएंगे तो ये आराम से निकल आएगा। ठीक है, देख सकते हैं इस तरीके से आपको निकाल लेना है, बहुत आसानी से निकाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसमें हमने कुल मिला के 20 से 25 मिनट में हमने क्लियर कर दी थी मशीन में स्पिन मोटर और गियर बॉक्स लगा के, वो भी बहुत आसानी से हमने लगाया है इसके अंदर। तो ये देख सकते हैं मशीन में जो मोटर लगी हुई है, तो मोटर को हम पहले खोलेंगे। ठीक है, मोटर और ड्रम को निकालेंगे, फिर गियर बॉक्स को खोलने वाले हैं। स्टेप बाय स्टेप करेंगे, तो आप वीडियो को पूरा देखना। कहीं भी आपको कोई डाउट हो तो आप हमसे संपर्क भी कर सकते हैं। ठीक है, पेज खोल लिया। इसके बाद क्या हुआ है, इसके अंदर जो जाम हो गई है, तो जाम के बाद हमने बैलों को काटना पड़ा है। बैलों इसमें से निकली नहीं बटर सील, तो इसको हमने काटा है छुरी से, जब इसको हम निकाल पाए। तो ये देख सकते हैं एक गलती की वजह से कितना बड़ा नुकसान हुआ है कि इसमें मोटर पे पानी इतना हैवी गया है कि उसकी शाफ्ट भी बिल्कुल जम खा गई बैलों, और मोटर भी हमारी ख़राब हो चुकी है, स्टार्टिंग उड़ चुकी है मोटर की, तो उसको हमें चेंज ही करना है। तो ये हम देख सकते हैं इसके अंदर किस तरीके से ये चौक हुई है। इसके बाद में हम मोटर को निकालेंगे, हम एक छोटे से पेचकस की सहायता से हम इसे खोल लेते हैं अंदर ही अंदर हाथ डाल के। तो सबसे आसान तरीका है, इस तरीके से आप इसे खोल सकते हैं। खोलने के बाद इसे हम बाहर निकाल लेंगे। बाहर निकालने के बाद में आप देख सकते हैं पूरे में पानी गया है, अच्छा खासा पानी गया है। तो ये पानी की वजह से मोटर ख़राब हो चुकी है, इसके अंदर हम नई मोटर चेंज करेंगे। इसके बाद पहले हम गियर बॉक्स भी खोल लेते हैं। मोटर हमने खोल ली, इसके बाद गियर बॉक्स खोल लेते हैं। गियर बॉक्स को खोलने के लिए हम मशीन को लेटाल लेते हैं। लेटालने के बाद नीचे बेस में से उसके जो होल होते हैं उसकी सहायता से हम बड़े पेचकस से गियर बॉक्स खोल लेते हैं। सबसे आसान तरीका यही है, आराम से खोल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं हो। ठीक है, इसके चारों पेचों को हम खोल लेंगे। 4 पेच इसके अंदर लगे होते हैं और 4 पेच को हम खोल लेंगे। ठीक है, एक एक करके खोल लेंगे। 3 हमारे खुल चुके हैं, चौथा मुझे खोलना है। ये हमारा चौथा खुल रहा है, वो तीसरा था, ये चौथा खुल रहा है। ठीक है, अब इसके अंदर आपको हम एक चीज़ दिखाएंगे, गियर बॉक्स में सबसे ज़्यादा जो गलती होती है इसमें आपको हम क्लियर करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये हमारे पास गियर बॉक्स है, 4 पेच का है, गोल शाफ्ट में है। इसके बाद हम जो आपको दिखाएंगे न्यू ब्रांड का हमारे पास जो गियर बॉक्स है,
तो हम जो गियरबॉक्स लेके आए थे इसमें आप देख सकते हैं सेम आपको लगेगा बिल्कुल सेम है, मगर इसमें गलती ये है कि ये लगा देंगे तो ये काम नहीं करेगा। कैसे काम नहीं करेगा इसमें भी हम क्लियर करेंगे आपको। तो इसमें जो पल्सेलेटर है इसको लगाएंगे तो ये देख सकते हैं फ्री है गियरबॉक्स, मतलब इसके अंदर जो गोल शाफ्ट है बिल्कुल फ्री है, चली मतलब इसमें प्ले है बहुत ज़्यादा। ठीक है, इसके बाद हम पुराना आपको लगा के दिखाएंगे। तो ये नया है, नए में हम जो लेके आए थे वो बिल्कुल काम नहीं कर रहा है। इसके बाद हम वॉश इस वाला लगाएंगे। तो इसमें क्या होता है, कभी कभी लोग क्या सोचते हैं कि पल्सेलेटर खराब हो चुका है, ऐसा नहीं है, गियर बॉक्स गलत वाला है, गियर बॉक्स गलत है। तो ये हमने लगाया है। इसके बाद हम जो नया लेके आए बदला है हमने, उसमें क्या है उसकी शाफ्ट तो हमारे हिसाब से गोल कम है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम है। तो ये देख सकते हैं ये हम दूसरा लिया है, ये हमारे पास बिल्कुल सही अच्छे से वर्क कर रहा है। ठीक है, उसमें 10 खांचे थे, इसमें 11 खांचे हैं। इसकी वजह से दिक्कत आ रही थी। तो गियर बॉक्स डालते समय आपको ध्यान रखना है कि इसकी शाफ्ट में भी फर्क होता है। ठीक है दोस्तों, ये देख सकते हैं ये हम सबसे पहले लेके आए थे और ये हमारे पास दूसरा है। इसकी शाफ्ट में बहुत ज़्यादा अंतर है, 11 खांचे का है वो 10 खांचे का है। ठीक है, इस तरीके से आपको लगाना है, कभी कभी ये गलती बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाती है। ठीक है, इसके बाद हम गियर बॉक्स को सबसे पहले लगाएंगे। गियर बॉक्स को उसके खांचे में फंसा के और पेचकस की सहायता से जैसे हमने खोला था उसी तरीके से आपको लगाना है। ठीक है, और आपको ध्यान रखना है जो सील वगैरह लगी होती है गियर बॉक्स में वो अच्छे से इसमें लग जाए, उसके बाद में कसना है। नहीं अगर आपने गलत तरीके से कसा तो यहाँ से पानी भी लीकेज होने लगेगा। तो गियर बॉक्स लगा के भी पानी लीकेज होने लगेगा, इसका आपको ध्यान देना है। ठीक है, तो ये हमने लगा दिया है, देख सकते हैं गियर बॉक्स। इसके बाद हम पेच कस दे रहे हैं इसके अंदर। आपको पेच बहुत टाइट कसना है, इसमें लूजिंग नहीं छोड़नी है। अगर लूज रह गया तो आपको दिक्कत हो सकती है कि आपका गियर बॉक्स से पानी भी लीकेज हो सकता है। ठीक है, तो ये हमने लगा दिया। इसके बाद हम स्पिन मोटर को बदलने वाले हैं। गियर बॉक्स हमारा लग चुका है, इसके बाद हम स्पिन मोटर लगाएंगे। ये हमारे पास 65 वाट की स्पिन मोटर है, ओरिजिनल है हमारे पास, जिस कंपनी की इसमें निकली थी उसी कंपनी की सेम टू सेम लगाएंगे। ठीक है, इसके बाद इसमें ब्रेक प्लेट थी मगर वो ख़राब थी, तो इसलिए हम इसके अंदर ब्रेक प्लेट भी लगाएंगे। कई जगह ऐसा हुआ है जो कस्टमर ने नहीं मना कर दी है, मगर यहाँ पर कस्टमर ने बोला था कि हमें ब्रेक प्लेट चाहिए, तो उन्हें चाहिए तो हम ज़रूर लगाएंगे। और लगाना सेफ्टी बहुत ज़रूरी होती है, इससे ब्रेक हाल लग जाते हैं, तो इसके लिए हमें ब्रेक प्लेट लगाना ज़रूरी है। ठीक है, इससे नुकसान नहीं होते, फ़ायदे बहुत ज़्यादा है इसके अंदर। ठीक है, इसके बाद ये शीट का यूज़ करते हैं, ये मार्केट में आसानी से मिल जाती है। इस शीट की वजह से क्या होगा, मशीन के मोटर के अंदर पानी नहीं जाएगा। ठीक है, ये शीट बहुत ज़रूरी है लगाना। कुछ लोग शीट नहीं लगाते हैं, डायरेक्ट मोटर लगा देते हैं। तो इसमें दिक्कत ये है कि पानी अगर ऊपर से लीकेज हुआ या साइडों से हुआ तो आपकी मोटर फूक सकती है। तो इसकी सेफ्टी के लिए आपको मोटर लगाना ये शीट लगाना बहुत ज़रूरी है। कुल 20 रुपए की शीट मार्केट में मिल जाती है, तो इसको लगाना बहुत ही ज़रूरी है। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पर हम आपको एक एक चीज़ क्लियर कर रहे हैं, जो स्टेप हम बताते जा रहे हैं उसको आप फॉलो ज़रूर करें। और ये फॉलो करोगे तो आपको मशीन में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी और बहुत अच्छे से आप इसको मोटर को गियरबॉक्स को लगा लोगे। और सेफ्टी ज़रूरी है इसके अंदर। सेफ्टी ये है कि मशीन में अगर कभी भी आवाज़ हो तुरंत आपको एक्शन लेना है और उसको मशीन को सही करना है। अगर ये नहीं ध्यान देंगे तो आपकी मशीन ख़राब हो जाएगी, इससे मोटर भी ख़राब होगी, वॉश मोटर भी ख़राब होगी, तो नुकसान बहुत ज़्यादा है इसके, इसलिए आपको बहुत ज़्यादा सेफ्टी ज़रूरी है। ठीक है, ब्रेक प्लेट हम लगा देते हैं। हमने पन्नी इसकी लगा दी है शीट, और इसके बाद हम ब्रेक प्लेट भी लगा देते हैं। ठीक है, ये हमने कस दिया है, इसको लूजिंग नहीं छोड़ना है, क्योंकि इसमें जब ब्रेक लगेंगे तो लूजिंग की वजह से दिक्कत आ सकती है। इसके बाद हम पुली लगाएंगे। पुली का सीधा तरीका ये है कि हमारा जो खांचा है पेच के सहायता में सीधा लेके और सीधा नीचे की तरफ ठोक देंगे तो हमारा बिल्कुल सेट हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से लगाना, चला के घुमा के देख लेना है कि इसमें प्ले अच्छी सी रहे, चलने में कोई दिक्कत नहीं हो। इसके बाद हम इसका जो 8 नंबर का बोल्ट है वो कस देंगे अच्छे से। तो स्टेप बाय स्टेप जो हम बता रहे हैं उस पर आप ध्यान जरूर दें। तो इस तरीके से आपको, अच्छा इसका ये भी ध्यान रखना है, इसमें जो बोल्ट होता है
अगर आपने इस पे ध्यान नहीं दिया, गलत चूड़ियाँ चढ़ गई तो ये आपकी पुली ख़राब हो जाएगी, इसकी चूड़ियाँ ख़राब हो जाएँगी। तो आपको ध्यान रखना है, इसका पहले हाथों से कस लेना है, उसके बाद ही आपको इसमें टॉमी का यूज़ करना है। कुछ लोग डायरेक्ट टॉमी का यूज़ करते हैं, जिससे दिक्कत हो सकती है। दिक्कत इसकी चूड़ियाँ ख़राब हो जाएँगी और आपकी पुली ख़राब हो जाएगी, ठीक है? इसके बाद 2 इसके जो नीचे के सॉकर थे वो खुल नहीं रहे थे नीचे से पेस्ट से, तो हमने इसको पूरे सॉकर समेत बाहर निकाल लिया था, तो इसीलिए हम दोनों सॉकर को पहले लगा देंगे। इसके बाद दोनों सॉकर को लगा देंगे, एक सॉकर पहले से ही हमारा वहाँ लगा है, तो इसके बाद हम इसको लगा के और इसमें पेचों को कर देंगे, ठीक है? नीचे से हम उसको खींच के अंदर की तरफ खींच लेंगे और इस तरीके से इसको लगा देंगे, ठीक है? कहीं भी कोई प्ले नहीं रहे और अच्छे से ये लग जाए, ठीक है? तो ये हमारा शीट भी लग चुकी है, अच्छे से हमारी मोटर भी कट चुकी है। इसके बाद हम क्या करेंगे, पल्सलेटर को लगाएंगे। हमारा नीचे का काम खत्म हो चुका है, नीचे हमने गियर बॉक्स मोटर लगा दी है। अब हमारा ऊपर का काम रह गया है। मशीन को सीधा कर लिया है, इसके बाद में हम इसके किनारियों को साफ कर लेंगे। साफ करने के बाद सीधा हम इसके अंदर पल्सलेटर लगा देंगे, ठीक है? पल्सलेटर का लगाने का तरीका सीधा है कि उसके ऊपर रख के और अंदर से घुमा के अंदर की तरफ कर दोगे तो अच्छे से फंस जाएगा, ठीक है? उसके बाद इसमें पेच पूरा फुल कस देना है। पेच का इसके लिए, क्योंकि इसमें जब चलता है दोनों राउंड लेता है, ढीला रहेगा तो इसके खांचे कट जाएंगे, तो पूरा आपको कसना है अच्छे से। कसने के बाद हमारा दूसरा राउंड है कि हमें बेलो इसका बटर सील बहुत अच्छे से लगाना है, तो इसका ध्यान रखना है। इसकी किनारियाँ अच्छे से साफ कर लेनी है। कंपनी से जो बेलो लग के आती है उसमें कंपनी कम लगाती है 5 पाउंड, और इसलिए अच्छे से खुल जाता है, साफ़ हो जाती है। अगर हम लगाते हैं उसके बाद जो केमिकल इसमें चिपक जाता है उसको साफ़ करने में बहुत टाइम लगता है। कितना भी टाइम लगे, आपको इसको किनारियाँ बिल्कुल साफ़ कर लेनी है। साफ़ करके ही आपको लगाना है, तो आपका बहुत दिन तक आपकी ये बेलो चलेगी, जल्दी फटेगी नहीं। इस तरीके से इतनी क्लियर कर लेनी है जितनी हमने करी है, ठीक है? गीले कपड़े से ले लेना है, ब्रश से साफ करना है। फिर इसके बाद में सीधा हम इसमें फेविबॉन्ड लगाने बाने बॉन्डपिक्स हम यूज़ करते हैं। अच्छे से इसके अंदर भर लेना बॉन्डपिक्स को और फुल इसमें बॉन्डपिक्स को अच्छे से डाल लेना। सॉरी, बॉन्डपिक्स नहीं है हमारे पास, बोरोफिक्स है। बॉन्डपिक्स का ही दूसरा ब्रांड है, अच्छा वर्क करता है, कोई इसमें हमें दिक्कत नहीं लगी है। इसके अंदर ओरिजिनल है ये बोरोफिक्स, ठीक है? इसमें भी लोकल आते हैं, तो इसका आपको ध्यान रखना है। तो इस तरीके से आपको लगा लेना है। ये देख सकते हैं हमने बोरोफिक्स चारों तरफ से लगा दिया है, बेलों में भी लगा दिया है, नीचे बेस में भी लगा दिया है। इसके बाद हम इसको अच्छे से साफ सेट करके नीचे से कस देंगे। कसने के बाद में हम इसको ध्यान रखेंगे कि हमारे जो ये बेलो है अच्छे से वर्क करे, मतलब ये कहीं भी हिले नहीं और बिल्कुल सेफ रहे, ठीक है? इसके बाद ऊपर से भी बोरोफिक्स को हम डाल देंगे। इतना डालना है कि इसके खाँचों में बिल्कुल पेविस्ट हो या अंदर तक के बाद में यहाँ से पानी लीकेज नहीं हो। बाकी हमने कस दिया है, मगर बोरोफिक्स का काम ये होता है कि अगर थोड़ा बहुत भी इसमें गैप रहा तो इसे ख़त्म कर देगा, ठीक है? तो ये देख सकते हैं थोड़ा फैल जाए उसको ऊपर से डाल देना, इससे ये इसके अंदर ही पेविस्ट हो जाए, ठीक है? इसके बाद हमारा जो काम रहेगा वो ड्रम का रहेगा। तो ड्रम में हम आपको बताएंगे आपको बेलों को कैसे निकालना है। तो ये जंग आके बेलो इसके अंदर चिपक चुका है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, कड़वा तेल ले लेंगे। कड़वा तेल को हम ऊपर से इसके अंदर डालेंगे और फिर इसको घुमाएंगे। इसमें जो बेलो लगी है हमारी, ये शाफ्ट के अंदर फंस चुकी है बहुत बुरी तरीके से जंग खा के। तो इस तरीके से इसमें ऑयल डाल देंगे, कड़वा तेल है, और प्लास से इसको थोड़ा सा घुमाएंगे, थोड़ा सा घूम जाए जी, तो इस तरीके से घूम जाए। फिर उसको क्या करना है, हमें हाथ से घुमा लेना है। इस तरीके से आपको घुमाना है इसके अंदर, ठीक है? जहाँ जहाँ ये ऑयल जाएगा वहाँ वहाँ ये अपना प्ले होती जाएगी, ठीक है? इस तरीके से आपको घुमाते रहना है, कुछ टाइम बाद ये निकल आएगा, ठीक है? इस तरीके से आप इसको बाहर निकाल सकते हैं, सबसे आसान तरीका है। और इसको साफ कर लेंगे और इसको रेगमाल से साफ करना है, क्योंकि इसके अंदर जो जंग खा गए हैं वो इसमें धब्बे लग चुके हैं। तो इसको साफ करना है, क्योंकि हम नया लगाएंगे फिर उसमें दिक्कत ये आएगी कि उसका भी बुश कट सकता है। तो आपको इसको साफ कर लेना है, ठीक है? इस तरीके से प्रॉपर आप काम करेंगे तो आपकी मशीन में कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और कुछ लोग जल्दी करते हैं और साफ़ नहीं करते, ऐसे ही लगा देते हैं, तो बाद में कुछ टाइम बाद ही ये दिक्कत आ जाती है। तो आपको प्रॉपर काम करना है, प्रॉपर काम करेंगे तो आपकी मशीन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। इसके बाद ग्रीस लगाना है इसके अंदर, जो इसके अंदर खाँचे बन गए थे हमने साफ़ कर दिए हैं। ग्रीस से हमारे इसके अंदर
बिल्कुल चिकनापन आ जाएगा और हमारे एक चिकनापन आ जाएगा तो इसमें जो बेलो है हमारी उसमें साफ्ट होती है वो कटेगी नहीं, ठीक है, और प्लान हमारी स्मूथ चलेगा। इसके बाद क्या करना है, जो ग्रीस है बेलो है बेलो के खाँचों में भी फंसा लेना है। जो बेलो होता है ऊपर के खाँचे होते हैं उसमें ये स्प्रिंग लगी होती है, उस स्प्रिंग की जगह को हम भर देंगे। इससे क्या है इसमें पानी जाएगा तो इससे हमारी स्प्रिंग को कोई नुकसान नहीं पहुँचे। वैसे वो स्टील की होती है मगर हम सेफ्टी के लिए फिर भी लगा देते हैं क्योंकि इससे कोई नुकसान नहीं पहुँचे, क्योंकि पानी बहुत ज़्यादा चलता है। फिर इसके बाद हम इसके अंदर करके और अपने टब को देख लेंगे और नीचे से हम कस देंगे। इस तरीके से आपको खाँचे से मिला के और इसको कस देना है, ठीक है। तो पूरा प्रॉपर कस देंगे। कसने के बाद में आप चला के हिला के साइड में देख लेना कि प्रॉपर हमारा लग चुका है या नहीं। तो यहाँ पर हमारा बिल्कुल अच्छे से लग चुका है, घूम भी सही रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है कोई भी। इसके बाद हम ऊपर का पैनल है अच्छे से लगा देंगे, ठीक है। यहाँ तक हमने कर दिया क्लियर। ड्रम हमारा लग चुका है, मोटर लग गई, गियर बॉक्स लग गया। इसके बाद हम पैनल को लगा देंगे, बाकी हमारी वायरिंग रह जाएगी। वायरिंग अभी क्लियर कर देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो में आपको कहीं भी कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमसे संपर्क भी कर सकते हैं। जो हमारे न्यू व्यूवर है वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो पसंद आए लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करके जरूर बताना कौन सा पार्ट अच्छा लगा और बेल आइकन नोटिफिकेशन ऑन जरूर कर लेना क्योंकि हम जो न्यू वीडियो डाले वो आप तक पहुंच सके और आपको सही जानकारी मिल सके, ठीक है दोस्तों। इसके बाद ब्रेक वायर को हम सेट कर लेंगे। ब्रेक वायर हमने लगा दिया है और ब्रेक वायर को हम चेक भी करेंगे। ऊपर हमारा स्पिन लीड है, ऊपर नीचे करके देखेंगे कि हमारा काम कर रहा है या नहीं। तो हमारा प्रॉपर काम कर रहा है, ठीक है। इस तरीके से आपको काम करना है। तो फिर वायरिंग रह गई है हमारी, हम वायरिंग को क्लियर कर लेते हैं, ठीक है। वायरिंग को लगा के और जल्दी से हम इसमें टेपिंग कर देते हैं। तो हमारा फाइनल डिसीजन होने वाला है, मतलब हमारा मशीन का फाइनल होने वाला है। यहाँ पर हमने वायरिंग भी कर दी है और यहाँ पर ब्रेक प्लेट सब हमने सेट कर चुके हैं, कोई इसमें अब रहा नहीं है, सिर्फ बेल्ट लगाना रह गई है। बेल्ट लगा के सीधा सीधा हम मशीन को चालू करके आप लोगों को दिखाने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पर बेल्ट लगा दी है और ये देख सकते हैं यहाँ पर हमारे प्रॉपर अच्छे से लग चुकी है, अच्छे से काम हो चुका है, ठीक है। इसके बाद हम मशीन को चालू करते हैं। तो चालू करने के बाद आप सुन सकते हैं यहाँ पर हमारी कोई भी ऐसी आवाज़ नहीं है और स्मूथ हमारा चल रहा है, कोई भी कैसी भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, आप देख सकते हैं। इसके बाद हम स्पिन वाला चालू करेंगे। चालू करते हैं, देख सकते हैं आप यहाँ पर हमने स्पिन वाला चालू कर दिया है और ये हमारा चालू है, वर्किंग कंडीशन में है। नीचे हम आपको दिखाएंगे क्योंकि स्पिन वाला ढक्कन उठाएंगे तो बंद हो जाता है। देख सकते हैं यहाँ पर हमारा अच्छे से वर्क कर रहा है, कोई भी कैसी आवाज़ नहीं है, प्रॉपर हमारा चल रहा है, ठीक है। इस तरीके से घर बैठे आप आसानी से कर सकते हैं, बहुत इजी तरीके मैंने बताया है आपको। फिर भी आपको कहीं डाउट होता है तो आप हमसे संपर्क भी कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, इसका आप ध्यान रखना है। तो यहाँ पर हमने आपको क्लियर कर दिया है, तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो यहाँ पर हम वीडियो को एंड करते हैं, ठीक है दोस्तों। थैंक यू वॉचिंग दोस्तों।